हेलो दोस्तों, प्राइमेक्स चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं दोस्तों, हमारे सामने एक एलजी की मशीन है और ये इसमें प्रॉब्लम दोस्तों ये है कि वो स्टफ है, ये बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, बहुत ज़्यादा इसमें साउंड आ रही है। आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ये देखें आप, इस तरीके से ये बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है। उसके लिए मेरे को कमेंट भी आ रहे हैं कि सर एक कोई मशीन ऐसी होती है जिसमें आवाज़ आती है तो इसमें मोटर ख़राब है या हमारा गियर बॉक्स ख़राब है, इसमें थोड़ी सी कन्फ्यूजन रहती है। तो इसको मैं आज इसमें क्लियर करने वाला हूँ इस वीडियो में, और मैं आपको बताऊँगा कि इसमें आखिर मोटर ख़राब है या फिर ये गियर बॉक्स ख़राब है, आखिर इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो दोस्तों इसी बारे में आज हम बात करेंगे, और साथ में जो इसमें प्रॉब्लम है उसको हम रिमूव भी करेंगे और फिर इसको हम चला के देखेंगे कि इसमें प्रॉब्लम हमारी रिमूव हुई है या नहीं हुई है। तो बने रहिए दोस्तों हमारे प्राइमेक्स चैनल पर। दोस्तों अगर आपने मेरा चैनल अभी न्यू विजिट किया है तो प्लीज़ दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को जरूर दबा लें, जिससे कि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि मुझे कमेंट आ रहे थे दोस्तों कि इसमें आवाज़ आने पर हमारी मोटर ख़राब होती है, गियर बॉक्स ख़राब होता है। तो सबसे पहले हम एक बार और चेक करते हैं। और ये मैंने टाइमर को ऑन कर दिया है। तो टाइमर ऑन करने का मतलब है कि ये हमारा टाइमर तो ठीक है, यहाँ से आप देख रहे हैं टाइमर हमारा अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है, लेकिन इसमें क्या है, एक साउंड आ रही है। और जैसे ही हम इसमें कपड़े वगैरह डालते हैं तो और ज़्यादा साउंड हो जाती है। तो इसमें प्रॉब्लम है क्या? तो इसमें दोस्तों प्रॉब्लम हमारी, नीचे चलते हैं हम देखते हैं प्रॉब्लम हमारी किस में है, गियर बॉक्स में है या फिर हमारी मोटर में है। तो इसका जो बैक जाएंगे हम, बैक जाने के बाद इसका बैक कवर खोलेंगे और फिर देखेंगे हम इसमें प्रॉब्लम है क्या। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको चला के दिखाता हूँ कि गियर बॉक्स में कमी है या फिर हमारी मोटर में कमी है। आप यहाँ पे देख रहे हैं ये मोटर है हमारी और सामने हमारा गियर बॉक्स है। अब इसका मैं टाइमर को करता हूँ यहाँ पे ऑन, और आप देखेंगे यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से हमारा सब कुछ काम कर रही है। मोटर हमारी लोड भी उठा रही है, मोटर हमारी वर्क भी कर रही है जिस तरीके से करना, बस इसमें साउंड आ रही है। तो सबसे पहले हमें साउंड चेक करने के लिए हमें करना क्या होगा, इसकी जो बेल्ट है, आप यहाँ पे देख रहे हैं इसकी जो बेल्ट है, इसको हमें उतारना होगा। इसकी बेल्ट उतारने का तरीका दोस्तों यही है, इसको आप इस तरीके से कीजिए और यहाँ पे हमारी बेल्ट उतर जाएगी। अब यहाँ पे हमें जैसी हमारी बेल्ट उतर जाती है तो हमें करना क्या है, इस मोटर में हमें देखना है कि मोटर में ऐसा तो नहीं कि कभी इस तरीके से मोटर में आवाज़ आ रही हो। तो सबसे पहले दोस्तों हम टाइमर को ऑन करते हैं और देखते हैं इसमें आवाज़ तो नहीं आ रही। तो मोटर हमारी आप देख रहे हैं बिल्कुल शांत चल रही है, कोई इसमें आवाज़ नहीं है, मतलब कि हमें कंफर्म हो गया है कि हमारे गियर बॉक्स में ही आवाज़ आ रही है। तो कभी भी इस तरीके की आपकी दिक्कत आए तो आपका गियर बॉक्स खराब होता है, मोटर बहुत ज़्यादा कम खराब होती है साउंड के मामले में। अब यहाँ पे दोस्तों हमें कंफर्म हो गया है कि हाँ हमारी मोटर ठीक है, हमारा गियर बॉक्स खराब है। अब गियर बॉक्स होने के खराब होने के कारण दोस्तों मैं आपको और गिनाता हूँ, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या कारण होते हैं गियर बॉक्स खराब होने के। यहाँ पे बहुत ज़्यादा छींटे आ रही हैं, आप देख रहे हैं यहाँ पे पानी की जो छींटे हैं यहाँ पे आपको दिखाई दे रही होंगी, इस तरीके से आपको दिखाई दे रही होंगी। सामने आपको मैं एक चीज़ और दिखाता हूँ, यहाँ पे जो स्पिन मोटर है आप देख रहे हैं यहाँ पे कितनी यहाँ पे छींटे आई हुई हैं। यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ से जब हमारा गियर बॉक्स राउंड लेता है, चलता है, तो ये पानी टपक रहा है नीचे को, यहाँ पे पानी टपक रहा है टप जैसे यहाँ पे इस तरीके से चलता है ये। तो चलने के बाद जब पानी इधर छींटे मारता है तो चारों तरफ को हमारी छींटे जाती हैं, जिससे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं मोटर भी हमारी ख़राब होने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है अगर इस तरीके से मोटर छींटे आएंगी। और दूसरा कारण दोस्तों ये है कि जो आवाज़ आ रही थी, जो साउंड आ रही थी, आप यहाँ पे देख रहे हैं बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे प्ले है हमारी, तो इस कारण से भी हमारा गियर बॉक्स ख़राब है। और जो साउंड आ रही है दोस्तों वो इसी चक्कर में आ रही है, जो हमारी ये इसी चक्कर में ये हमारा गियर बॉक्स ख़राब है, इसी चक्कर में हमारी साउंड आ रही है। अब दोस्तों हम सब कुछ हमारा क्लियर हो गया कि हाँ हमारा गियर बॉक्स ख़राब है। अब हम इसको रिमूव कैसे करेंगे? तो रिमूव करने का दोस्तों तरीका यही है, आप यहाँ से इसका ये जो पेच है, ये वाले जो बाहर की साइड में इसके पेच हैं, आपको ये खोलने हैं। यहाँ से जितने भी पेच हैं ये हमें खोलने हैं। खोलने का इसके बाद ये हमारा पूरे का पूरा रेड कलर का जो आपको दिख रहा है ये पूरे का पूरा हमारा नीचे पहुँच जाएगा। और साथ में दोस्तों ये जो स्पिन के जो पैर होते हैं, जो सोकर है, इसको आपको नीचे से खोलना होगा। चलिए तो हम सीख लेते हैं कि हमें ये किस तरीके से इसको हमें रिमूव करना है, किस तरीके से गियर बॉक्स चेंज करना है। दोस्तों यहाँ पे गियर बॉक्स चेंज करने के लिए सबसे पहले हमें ये जो पल्सीटर है इसको हमें खोलना होगा। खोलने का तरीका दोस्तों ये है, ये जो आपको लोग दिख रहा है इस तरीके से, इसको आप पेचकस की मदद से, या आप हाथ से तो खुल नहीं सकता, ये आप पेचकस की मदद से इस तरीके से इसको करेंगे तो ये आसानी से यहाँ पे हमारा खुल जाता है। इस तरीके से जैसे करेंगे आप, ये देखिए दोस्तों ये पेचकस की मदद से बहुत ही आसानी से ये हो जाता है। आप देख रहे हैं बहुत ही प्यार के साथ में खुल जाता है। नहीं खुलता है तो आप थोड़ा पेचकस की मदद से थोड़ी जान लगाइए, ये खुल जाएगा। ये जो लोग हैं ये यहाँ पे हमारे फंसे रहते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे एक पेच होगा जो कि बहुत ज़्यादा जंग आ रही है यहाँ पे, तो यहाँ पे एक पेच होगा, इसको हमें रिमूव करना है। यहाँ पे जो जंग थी दोस्तों मैंने यहाँ पे हटा दिया और आपको पेच नज़र आ रहा होगा। यहाँ पे इस पेच को खोलना है, ये हो सकता है आपका
टामी वाला पेच हो, चाबी वाला पेच हो, या फिर हो सकता है आपका पेचकस वाला स्क्रू वाला पेच हो। दोनों में से आपको कोई सा पेच हो सकता है, उसको हमें रिमूव करना है। तो पेचकस की मदद से इस तरीके से आपको इसको रिमूव कर लेना है। खोलने के बाद इसको आपको ऊपर की साइड में इस पल्सेटर को उठा लेना है। बहुत ही आसानी से पल्सेटर हमारा ऊपर की साइड में उठ जाता है। यहाँ पे दोस्तों पेच हमारा पूरी तरीके से खुल चुका है। अब यहाँ से हम इसको पकड़ेंगे और बहुत ही आसानी के साथ में ये हमारा पल्सेटर खुल जाता है। और आप यहाँ पे देख रहे हैं इस बंदे ने, जो कस्टमर है, इसने आज तक यहाँ पे सर्विस नहीं कर रखी है, नहीं करवा रखी है किसी भी मैकेनिक से। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं जो कपड़े के रेसे होते हैं यहाँ पे कितने ज़्यादा फंसे हुए हैं, और यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा गंदगी है। और दोस्तों इसी वजह से ये जो हमारा गियर बॉक्स है ख़राब हो रहा है, और इसी वजह से ये आवाज़ भी कर रहा है। तो गियर बॉक्स हमारा ख़राब हो चुका है। अब हम इस पल्सेटर को निकालते हैं। अब यहाँ का काम हमारा ख़त्म हो चुका है दोस्तों। अब हमें नीचे चलना है, इसका जो पूरा नीचे का पार्ट्स है वो हमें खोलना है। अब दोस्तों गियर बॉक्स चेंज करने के लिए हमें ये जो रेड कलर का है, या आपकी मशीन में कोई और कलर भी हो सकता है, इसको हमें रिमूव करना है। मतलब ये चीज़ जो है हमें यहाँ से खोलनी है। तो उसके लिए दोस्तों ये पेच है, आपके कहीं और भी पेच हो सकते हैं, हमें ये पेच को रिमूव करना है। और साथ में आपके जो ये सोकर हैं, जो स्पिन मोटर के ये सोकर हैं, इनको हमें रिमूव करना है। मतलब दबा के इनको बाहर की साइड में को, अंदर की साइड में को इनको दबाना है। तो बहुत ही आसानी से ये खुल जाएगा। तो सबसे पहले हम पेच खोलते हैं। यहाँ पे फ्रेंड आप देख पा रहे हैं यहाँ पे पूरा जो पीछे का कवर था वो मैंने एक साइड में रख दिया है। और हमारा जो गियर बॉक्स है यहाँ पे हमें चेंज करने में कोई भी हमें प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत ही ज़्यादा इसमें परेशानी होती है अगर आप इस कवर को पीछे वाले को नहीं खोलते हैं। तो इस तरीके से आप पूरा बैक कवर खोल लीजिए, और जैसे ही आप इस बैक कवर को खोल लेते हैं तो बहुत ही आसानी से हम इस गियर बॉक्स को चेंज कर सकते हैं। अब दोस्तों इसको हम चेंज करते हैं। इसके जो पेच हैं, जो स्क्रू हैं, इसको हम खोलते हैं। अब आपको पेच दिख रहे होंगे, यहाँ पे बहुत सारे पेच आपको दिख रहे होंगे। तो इनको सारों को आपको पेच को नहीं खोलना है, आपको वो पेच खोलने हैं जो हमारी बॉडी में अटैच है। ये वाला पेच हमारा बॉडी में अटैच है, इसको हमें खोलना है। ये हमारा गियर बॉक्स का पेच है जो कि दो पार्ट्सों को ये ज्वाइंट कर रखा है, और ये हमारा बॉडी में अटैच है। तो जो मोटे मोटे पेच है हमें ये वाले रिमूव करने हैं। तो वो कैसे करेंगे, स्क्रू की मदद से हम इसको रिमूव कर देंगे। बहुत ही आसानी से ये पेच हमारे रिमूव हो जाते हैं इस तरीके से दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हैं सारे पेच हमारे खुल चुके हैं जो हमारी बॉडी में अटैच थे ये वाली में। उसके बाद दोस्तों आप इसको इस तरीके से उठा सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे परेशानी पड़ती है कि ये हम किस तरीके से, यहाँ पे कभी कभी कोई गियर बॉक्स बहुत ज़्यादा टाइट होता है, तो इस पेचकस की मदद से, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं पेचकस आप इधर से बढ़ाएंगे और इस तरीके से उठा देंगे। दोनों साइडों में आप पेचकस लगाएंगे और इस तरीके से आप उठा देंगे तो बहुत ही आसानी से ये उठ जाता है। लेकिन कोई कोई हमारा जैसे जिस टाइप से ये उठ गया है, बहुत ही आसानी से ये बाहर की साइड में आ जाता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं बहुत ज़्यादा ये आवाज़ कर रहा है, बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है। तो गियर बॉक्स हमारा ख़राब है। अब हम इसको रिमूव करते हैं, मतलब इसमें हम न्यू गियर बॉक्स डालते हैं। यहाँ पे फ्रेंड हम ये गियर बॉक्स लेके आ चुके हैं। एलजी का ये ओरिजिनल गियर बॉक्स है, आप यहाँ पे देख रहे हैं बिल्कुल सेम सेम है। इसमें इसकी जो पिन्नी है ये मैं रिमूव करता हूँ यहाँ से, ये मैं रिमूव कर चुका हूँ यहाँ से। और आप देख रहे हैं ये गियर बॉक्स हमारा एलजी का हो। साथ में जब भी आप मार्केट जाएं तो पुली को ज़रूर आप देख लें, क्योंकि कभी कभी क्या होता है पुली हमारी बड़ी छोटी हो सकती है। और साथ में जो साफट है, ये वाली जो साफट है, इसको आप बहुत ही ध्यान से देख लें, ये सेम होनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हैं आपको ब्लैक कलर की यहाँ पे रबड़ आपको दिखाई दे रही है। ये वाली जो रबड़ है और यहाँ पे ये आपको रबड़ दिखाई दे रही होगी, इसको हमें निकाल लेना है। आपको ये जो ब्लैक कलर की है इसको आसानी के साथ में निकल जाती है, नहीं तो आप प्लास से पकड़ के इसको खींच सकते हैं, बहुत ही आसानी से निकल जाती है। अब इसमें क्या करना है, हमें इस रबड़ को भी चेंज करना है, क्योंकि ये हार्ड हो जाती है रबड़, इसको भी हमें चेंज करना है। तो इसके साथ ही ये रबड़ आती है ऑलरेडी। सबसे पहले हम इसको इस तरीके से अंदर की साइड में को बढ़ा देंगे, ये बहुत ही आसानी से ये आ जाती है, फिट बैठ जाती है। आप यहाँ पे देख रहे हैं ये जो रबड़ है ये बहुत ही आसानी से लग जाती है। इस तरीके से आप इसमें रबड़ लगा के, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो गियर बॉक्स है हमारा, इस तरीके से हम इस गियर बॉक्स को नीचे की साइड में को रख देंगे। इस तरीके से आप इसका कोई भी साइज हो सकता है, मतलब ये वाला हिस्सा इधर जाए, इधर जाए, इधर जाए, कोई दिक्कत नहीं है। पूरा गोल होता है, इस पर कोई भी डिसबैलेंस नहीं होता। उसके बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं इन पेचों को जैसे हमने खोला था वैसे ही हमें इन पेचों को फिट कर देना है। यहाँ पे दोस्तों हम गियर बॉक्स लगा चुके हैं और पेच जो है, स्क्रू जो है, इनको भी हम बहुत अच्छी तरीके से टाइट करना है। और आपको ध्यान रखना है जब भी आप गियर बॉक्स लाएं तो इसको पूरा कंप्लीट लाएं, पुली वगैरह नट वगैरह पूरा नया डालें। आप पुराने के चक्कर में ना पड़े। कभी ऐसा करें आपके जो पुली है हमारी वो आप पुरानी की डाल दें, पेच आप पुराना डाल दें और गियर बॉक्स आप नया डालें, ऐसा ना करें बिल्कुल भी। पूरे का पूरा जैसे मैंने कंप्लीट लेकर आया हूँ वैसा ही आप लेकर आएँ, कोई भी गियर बॉक्स आपका हो। तो उसके बाद दोस्तों ये हमारा पूरी तरीके से लग चुका है और आप देख रहे हैं कोई भी यहाँ पे साउंड वगैरह आवाज़ नहीं आ रही है। और साथ में जो रबड़ थी वो भी हम दूसरी चेंज कर चुके हैं जो नए के साथ आई थी। तो उसके बाद दोस्तों ये हमें करने के बाद उसके बाद ये जो हमें बैक कवर है पूरे का पूरा कवर हमें लगाना है जैसे हमने छुटाया था।
यहाँ पे दोस्तों हम फाइनल में इसका जो बैक कवर है रेड वाला, इसको हम लगा रहे हैं। और साथ में दोस्तों आपको ध्यान रखना है, जो इसके सोकर होते हैं, ये वाले जो सोकर होते हैं मोटर के नीचे के जो सोकर होते हैं वो सेम यहाँ पे आने चाहिए, मतलब कि जो लॉक है यहाँ पे हमारे फंसने चाहिए। उसके बाद सारा फाइनल हो जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं इसके स्क्रू जैसे जैसे खोले थे हमने, वैसे ही वैसे हमें यहाँ पे फिट करने हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे जैसे हमने स्क्रू खोले थे सारे पेच हमें इसी तरीके से पूरे हमें फिट करने हैं। उसके बाद हमें मशीन को खड़ा करना है, फिर हमें इसमें बेल्ट चढ़ानी है, फिर हमें इसकी चेक इन करनी है कि ये हमारी जो प्रॉब्लम थी वो रिमूव हुई है या नहीं हुई है। यहाँ पे फ्रेंड आप देख रहे हैं, यहाँ पे हमने सब कुछ लगा दिया, गियर बॉक्स वगैरह सब कुछ लगा दिया हमने, पल्सेटर की भी सफाई कर ली है। उसके बाद हम इस पल्सेटर को जैसे हमने खोला था वैसे ही हम इसको यहाँ पे लगा देंगे और उसका पेच कर देंगे हम यहाँ पे टाइट। यहाँ पे दोस्तों ये जो स्क्रू है हमने यहाँ पे टाइट कर दिया है, बहुत अच्छी तरीके से आपको टाइट करना है। टाइट करने के बाद उस ऊपर से इसका जो कवर होता है, जैसे हमने इसको हटाया था वैसे ही इसका कवर हमें लगा देना है। वो इसी तरीके से लगाना जैसे हमने खोला था। ये वाला जो हिस्सा है इसका जो पॉइंट है वो इधर रहेगा और इस तरीके से आपको दबा देना है, बहुत ही प्यार के साथ में ये लग जाता है। यहाँ पे दोस्तों आप देख रहे हैं बहुत ही अच्छी तरीके से यह सारा काम हमारा हो चुका है और हम इसको चला के देखते हैं जो आवाज़ थी हमारी रिमूव हुई है या नहीं हुई है। यहाँ पे दोस्तों मैं करता हूँ टाइमर को ऑन और यहाँ पे आप देख रहे हैं जो खड़र खड़र वाली आवाज़ थी वो हमारी रिमूव हो चुकी है और ये आपको हल्की हल्की साउंड आ रही होगी, तो ये नॉर्मल है। आप नई मशीन भी लाएंगे तब भी उसमें ये साउंड आपको मिलने वाली है, तो ये साउंड हमारी नॉर्मल है। और जो खटर खटर वाली आवाज़ थी वो हमारी रिमूव हो चुकी है और जो हमारा पानी लीकेज हो रहा था वो भी हमारी रिमूव हो चुकी है। ये हमारी मशीन बिल्कुल फिट हो चुकी है। इस तरीके से आप गियरबॉक्स चेंज कर सकते हैं दोस्तों। और इसके बारे में दोस्तों आपकी कोई भी क्वारी हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे बेझिझक आप मुझे पूछ सकते हैं, मैं उसको कमेंट का आपको रिप्लाई दे दूंगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगी। आपको वीडियो पसंद आई दोस्तों लाइक जरूर करें, जिससे कि मेरा मनोबल बढ़ता है और साथ में और भी अच्छी अच्छी वीडियो आपको देता रहूँ। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फो साथ। ओके बाय।